केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया कि केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए महंगाई भत्ते को 17% से बढ़ाकर 28% कर दिया गया है। यह 1 जुलाई से लागू होगा। पेंशनर्स के लिए डियरनेस रिलीफ की बहाली करने का भी निर्णय लिया गया है। 1 जुलाई 2021 से ये लागू होगा। केंद्र सरकार के कर्मचारियों की डीए की 3 किस्तें मिलनी बाकी थी। कोरोना के कारण सरकार ने डीए पर रोक लगा दी थी। इसी तरह पेंशनर्स के डीआर की किस्तों का भुगतान भी नहीं हुआ। कर्मचारियों और पेंशनर्स का 1 जनवरी 2020, 1 जुलाई 2020 और 1 जनवरी 2021 का डीए और डीआर पेंडिंग है, लेकिन सरकार ने कहा है कि बढ़ी हुई दर जुलाई 2021 से लागू होगी और पिछले बकाया पर यह लागू नहीं होगा। यानी आज की डेट से आगे के लिए 28% की दर से महंगाई भत्ता दे दिया जाएगा, लेकिन जनवरी 2020 से लेके जुलाई 2021 तक का कोई बेनिफिट पीछे का नहीं दिया जाएगा। और जो नई रेट्स जो एप्लीकेबल है 11% की बढ़ोतरी के साथ जो 28% डीए हुआ है, यह 1 जुलाई 2021 से ही लागू होगा। इसको लेकर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने जो बयान दिया है, चलो अब हम उसको सुन लेते हैं। In view of the unprecedented situation which arose due to the COVID-19 pandemic, 3 additional installments of Dearness Allowance to the central government employees and Dearness Relief to the pensioners, which were due from 1st Jan 2020, 1st July 2020 and 1st January 2020, which has been frozen. Now the central government has decided to increase the Dearness Allowance. The government has decided to increase the Dearness Allowance to central government employees and Dearness Relief to the pensioners with effect from 1st July 2021 to 28%, representing an increase of 11% over the existing rate of 17% of the basic pay or pension. The increase reflects additional installments arising on 1st Jan, जो मैंने आपको पहले भी कहा, 1st Jan 2020, 1st July 2020 and 1st January 2021. The rate of Dearness Allowance, Dearness Relief for the period 1st Jan 2020 to 36 2020 shall remain 17%.